देखिए माशाल्लाह कॉलोनी की प्रोग्रेस। ये माशाल्लाह बच्चे तैयार हैं, निकलने वाले हैं, बिल्कुल तैयार हो गए, पूरे पर आ गए हैं। और देखते हैं तस्वीर खड़ी है, माशाल्लाह 5 बच्चे हैं, ये भी बड़े हो गए हैं, उनका भी टाइम लगेगा, अभी 10-15 दिन बाद ये निकल कर आ जाएंगे। छोटे हैं ज़रा, अभी उनको चाहिए 10-15 दिन। माशाल्लाह 5 बच्चे हैं इसमें, देखिए 3 इधर, 1 4, एक और है नीचे, 5 बच्चे हैं। देखिए माशाल्लाह 3 बच्चे हैं, इसमें 5 अंडे दिए थे इस मादी में, 2 अंडे जो है ख़राब हो गए हैं इसके। एक बच्चा इसमें मैंने शिफ्ट करा दूसरी मादी का, उसका एक बच्चा, 2 बच्चे निकाले थे उसमें, एक मार दिया था, तो एक बच्चा मैंने इधर शिफ्ट कर दिया। देखते हैं, ये देखिए इसमें भी 3 बच्चे हैं और 4 बच्चे हैं इसमें। माशाल्लाह बहुत ही अच्छे बच्चे हैं, 4 बच्चे हैं। ये देखिए माशाल्लाह इसमें भी 3 बच्चे हैं। बच्चे ये हैं, माशाल्लाह इसमें 4 बच्चे हैं, इसमें भी 2 बच्चे काफ़ी बड़े हो गए हैं, 2 छोटे बच्चे हैं। और ये इंशाल्लाह अच्छे दिन में बाहर आ जाएंगे 2 बच्चे। इधर देखिए एक बच्चा है, इस नदी ने बाद में बिल्डिंग की थी, तो इधर एक बच्चा है। देखते हैं बच्चे, ये देखिए माशाल्लाह इसमें भी 4 बच्चे हैं लगभग, 4 बच्चे हैं, 4 बच्चे हैं, 2 खराब हो गए शायद। ये देखिए वही मस्जिद जिसका मैंने बताया था आपको, एक बच्चा शिफ्ट कर दिया, इसने 4 अंडे दिए थे, 2 बच्चे निकाले थे, जिसमें एक मार दिया था इन्हें, तो एक बचा तो मैंने शिफ्ट कर दिया हुआ। अभी इनने और अंडे दिए हैं दोबारा, देखिए यानी कि अंडे की 1 अंडा दिया था इसमें, 1 अंडे में ठीक है। अंडे दिए थे 7-8 अंडे थे, मेरे ख्याल से मीटिंग में हुई होगी, 7-8 थे, तो मैंने निकाल के फेंक दिए हैं। ये देखिए मच्छी है, और देखते क्या करती है। ये देखिए मेरी मस्जिद है माशाल्लाह, देखते हैं चारों तरफ माशाल्लाह। ये प्रोग्रेस माशाल्लाह अच्छी प्रोग्रेस है। चलिए।